आज के हम इस वीडियो में बात करेंगे एलजी की सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन, जिसपे ऊपर साइड पे आपको 4 कंट्रोल नॉब मिल जाएंगी। 8.5 kg का ये वॉशिंग मशीन रहेगी। अंदर साइड की अगर बात करते हैं तो अंदर आपको रोलर इस पे देखने को मिल जाएंगे। और अगर इस साइड में हम लोग बात करते हैं, आपको विंड जेट ड्राई का ऑप्शन मिल जाएगा। 5 स्टार रेटेड में वॉशिंग मशीन है। मॉडल आप देख सकते हैं P8535SD AZ, ये मॉडल नेम है इसका।